हेलो गाइस, कैसे हैं आप सब। देख सकते हैं आपके लिए फिर से एक नया अपडेट लेके आए हैं। ये हर कोई जानता है। कोई भी खांसी की दवा लेने आएगा तो बोलेगा कोरेक्स नहीं है, लेकिन ये कोरेक्स डीएक्स है। ये फेमस ब्रांड का है दवाई। कोरेक्स नाम से सब कोई जानता है। ये अल्कोहल फ्री, कोडेन फ्री 100 ml की दवाई है। ड्राई कफ, कोल्ड कफ, स्टोन थ्रोट, इसका कीमत 100 ml की कीमत है 170 रुपया 48 पैसा। बहुत अच्छी दवा है ये खाने से सबको रिजल्ट मिलता है। सब आदमी को फ़ायदा करता है ये, कोई दिक्कत नहीं है। और दूसरा सिरप है जो किसी को काम करता है, किसी को नहीं करता है। फॉर सेल इन इंडिया ओनली। इसमें इस तरह का लिखा गया है कि शायद ये दूसरे देश में नहीं चलता हो, लेकिन ये इंडिया में ही चलता है। देख सकते हैं कोरेक्स है, ये ब्रांड फेमस नाम से है। ये सब कोई ढूंढेगा कि कोरेक्स नहीं है, लेकिन जब दाम सुनता है 170 रुपया, सब कोई थोड़ा पीछे हट जाता है कि 170 रुपया 100 ml सिरप का कीमत है। थैंक यू गाइस। इसी तरह अपडेट के लिए कमेंट करें।